महाकाश रे की शब्द शुणिले सुनीता निष्कट परवर्ती प्रसंग नासार चिंता बढ़ेला नॉइज। सुनीता विलियम्स फसी बोइंग स्टार लाइनर कैप्सूल आसुची अजब शब्द सोनार लाइक शब्द आसुथिबा नासा को सूचना देइछंती बुच वॉलमोर। कैप्सूल रे वैश्यक त्रुटि जोगु सेठारे फसी रहिछंती सुनीता एवं बुच। एबे ए स्टारलाइन रो कैप्सूल भितर थिबा स्पीकर रु गोटे अजब शब्द आसुची। तेबे अद्भुत शब्द क्यों कारण आसुची ताहा स्पष्ट होई पारनी जहां नासार चिंता बढ़ी। गत जून 5 तारिख में सुनीता बुच विलमोर स्टारलाइनर महाकाश यान रे महाकाश यात्रा करथिले। जून 13 तारिख में उभय पृथ्वी को फेरिबार थिला। 8 दिन पई अंतर्जातीय महाकाश केन्द्र को जाइथिले किंतु बोइंग कैप्सूल रे वैश्यक त्रुटि जोगु से महाकाश रे फसी रहिछन। 2025 फेब्रुआरी पूर्व प्रत्यावर्तन संभव नुहे से जाए से माने अंतर्जातीय महाकाश केन्द्र ISS रे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन रे रहिबे। तेणु जो शब्दटी कथा कहा जाउछि कोन हेइ पारे अधिक आलोचना करबा महाकाश विज्ञानी डॉक्टर शुभेन्दु पट्टनायक हम सहित जोड़ी। डॉक्टर पट्टनायक स्वागत करबा आलोचना को। महाकाश रे एमती विभिन्न समय चर्चा हुए जे भिन्न भिन्न प्रकार सोनार वेव को नहीं हो बा विभिन्न प्रकार शब्द को नहीं आलोचना करा जाए। नासा ताकू माने से संपर्क में अधिक सूचना देवा पे मध्य विभिन्न समय चेष्टा करिछि और विभिन्न शब्द को नहीं आलोचना करा जाइछि। ये जो स्टारलाइनर कैप्सूल भीतर जो स्पीकर जो शब्दटी आसुछि सेगुड़िक कौन माने नॉइज बोली कहुब कि अर्थात कैप्सूल भितर कौन से प्रकार त्रुटि बेसी मात्रा परिलक्षित होउथिबो कि देखो आमर जो कैप्सूल टी एबे 6 तारिख दिन फेरिबार पई योजना करा जाउछि। तो तार किछि दिन पूर्व एपर 48 घंटा पूर्व तार समस्त यंत्रांश को परीक्षा करा जाइते जोटा तो हमें काउंटडाउन कहते। तो से बिना सुनीता विलियम को नहीं फेरिबो आसंता सेप्टेम्बर 6 तारिख रे जोटा योजना करा जाइछि। आउ ये जो शब्द कथा कहउछन्ती सेटा निश्चित भाव में नासार चिंता बढ़ाई देइछि कारण ठीक फेरिबार किछि समय पूर्व एबळी शब्द सुनिया को मिलछि किंतु जहाँ नासा तरफ मध्य सूचना किछि दिया जाइछि नासार किछि वैज्ञानिक माने कहइछन्ती जे बेले बेले एबळी शब्द आसी थाए कारण ये जो कैप्सूल ले हजार हजार संख्यक यंत्रांश रही। आपण जानते जब आप ट्रांसफॉर्मर पाखे ठिया गोटे हिसिंग साउंड आसता है सब। तो से भाया गोटे विद्युत चुंबकीय तरंग आसपे मानने सृष्टि होते कहते कौन गोटे कूलिंग फैन माने आप जो कंप्यूटर रही अन्य सिस्टम रही ठंडा करने विभिन्न प्रकार पंखा थाए तो से शब्द आसपे अन्य कौन गोटे यंत्रांश जब मोटर बुलूँ शब्द आसपे स्वाभाविक भाव में सेगुड़िक चलुले शब्द आसंता ना ता अर्थ किसी ना किसी त्रुटि परिलक्षित हो पारे। हाँ निश्चिंत भाव में कहीं शब्द तो आसो जेको गोटे यंत्रांश चले शब्दटा आसो कि शब्दटा अनियमित हो गोटे मोटर चलुची मैंने कंटिन्यूअसली गोटे स्टेडी साउंड दब किंतु यहाँ गोटे स्टेडी साउंड नई माने अलग प्रकार साउंड मिलूँ। तो निश्चिंत भाव में चिंता बढ़ाई तार अधिक से खोजुचंती कौन कारण हे पारे किंतु तांकर काउंटडाउन टी बंद करा जायनी सेटा काउंटडाउन चालू किंतु सोनार लाइक साउंड बोली जहा को कहा जाउची गोटे हमिंग साउंड हे पारे सेही साउंड टी सृष्टि सेते बळे हुए कौन सी इंटरफेरेंस हेले से प्रकार संभावना महाकाश रे रही छी। हां निश्चित भाव रे हमर जते बळे गोटे इंडक्शन कॉइल बा कॉइल कहले हमर जते कुंडली तार भीतर इलेक्ट्रिक पास करतो सेटा किछि इंडक्शन करता जोति कि जेमते हमर ट्रांसफार्मर सही प्रिंसिपल ले काम करता। तो सेते बळे सब गोटे हिसिंग साउंड हमिंग साउंड मध्य आसता है आदि से प्रॉपर्ली वाइंडिंग है नथिबो गोटे अनियमित साउंड आसी थाए ता मध्य ही थाई पारे माने कारण तो बहुत रही किंतु सेटा एते गुरुतर बोधे नुहे कहीं गुरुतर होइतिले से निश्चित भाव काउंटडाउन बंद कर देतांते। पण से आगु देखुचंती आमे आशा करबा जे जहाँ योजना रही 6 तारिख दिन हमर सही कैप्सूल टी पृथ्वी पृष्ठ को फेरिया पे बाहरी बसे इंटरनेट। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर शुभेन्दु पट्टनायक आलोचना रहित पार मतामत रखित पार।